कल से कुछ मीठा नहीं मिला मुंबई में। बकलावा खाने चल सकते हैं क्या? नहीं चल पाएंगे। प्लीज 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 चलो। चलो फिर। टिकट करा 2 घंटे लगेंगे यहाँ से। अभी 1 घंटे बाद की फ्लाइट ले ले, बकलावा खा के आते हैं दुबई में। कल आ जाएंगे वापस। ठीक है। अरे यार मेरा बकलावा खाने का मन कर रहा है। दुबई चले क्या? चलो। कितने घंटे के बाद फ्लाइट दिखा रही है? 2 घंटे बाद की फ्लाइट है। बस तो चलो फिर, पर अपन असली वाला खाएंगे, ठीक है? ठीक है। नकली वाला नहीं। चलो फिर।